सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप यू गाइस आर डूइंग ग्रेट। सो आज मैं हूँ चटकुल पे और सुबह की मॉर्निंग काफ़ी ज़्यादा शानदार है चटकुल में। अगर वेदर की बात करूँ, काफ़ी अच्छी धूप निकली हुई है, बिल्कुल माउंटेन सारे क्लियर हैं। और बाइक अपनी कोल्ड स्टार्ट कर रहा है आशीष भाई। और बैग्स हमने सारे पैक कर लिए हैं, हमने ये सारे बैग्स पैक हैं। राइडिंग जैकेट पहननी है बस निकलने से पहले। अभी हम यहाँ के जो लोकल स्पॉट्स हैं, कल कुछ घूमे थे हमने, बाकी अब जैसे कि इंडो चाइना बॉर्डर है या हिंदुस्तान का आखिरी ढाबा, ये सारी कुछ जगह हैं जो हमारी रह गई थी कल। अभी उनको एक्सप्लोर करने जाएंगे। बैग्स हमारे यहीं रखे रहेंगे। वापसी में जब आएंगे तो यहीं से होके निकलना है हमें, तो वहाँ हम सारे बैग्स पैक करके वापस जाएंगे योलाकंडा के लिए। तो गाइस फटाफट से निकलते हैं और आपको मिलते हैं बाइक पे। तो भाई लोग, एक प्रॉब्लम हो गई है। बाइक कोल्ड स्टार्ट करनी थी, बाइक स्टार्ट ही नहीं हुई। रात को टेम्परेचर माइनस में गया और बाइक की बैटरी बिल्कुल डाउन हो गई है, बाइक स्टार्ट ही नहीं हो रही है। तो एक जुगाड़ मैं सीख के आया था यूट्यूब से और उस जुगाड़ को करता हूँ और बाइक स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ और आपको भी दिखाता हूँ। अगर कभी आपकी माइनस टेम्परेचर में बाइक ऐसे बंद हो जाए तो कैसे स्टार्ट करा जाए। होपफुली वो वर्क हो जाना चाहिए। तो भाई अपने साथ कुछ टूल्स लाया था, कुछ चाबी वगैरह, पेचकस और ग्लास, ऐसी जुगाड़ करके बाइक स्टार्ट कर। वो धक्का मारने की कोशिश कर रहा है बाइक पे, बट लगेगा नहीं। आई नो, मैं पहले ट्राई कर धक्का मार के ना बाइक ट्राई करने की पहले कई बार कोशिश करी है, बट वर्क नहीं करता। तो लेट्स होप कि भाई ये जो सॉल्यूशन मैं सीख के आया हूँ वो वर्क कर जाए। भाई बाइक धक्का मार के स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा है भाई, बट हो नहीं रही। ऊपर से काफ़ी नीचे लेके आके धक्का मार के, बट हो नहीं रही बाइक। और भाई सुबह सुबह का कुछ इतना शानदार मौसम है, कोशिश तो कर रहा है भाई बाइक स्टार्ट करने की। हो रही है, इधर लगा ले ना, साइड में लगा ले, आगे लगा ले, कोई नहीं किया। ट्राई कर, वरना फिर बैटरी खोल, सीट खोल। यार सेल्फ की दिक्कत हो रही है। और भाई सुबह सुबह का कुछ ऐसा मौसम हो रहा है भाई, देखो क्या शानदार व्यूज आ रहे हैं। तो भाई ये जुगाड़ है, अपनी सीट खोलो, पिछली मेन सीट खोलो, यहाँ बैटरी मिलेगी आपको। और बैटरी के जो दोनों टर्मिनल से बाइक ऑन, चाबी ऑन करो और दोनों टर्मिनल्स को टच कर दो एक दूसरे के साथ। इजीएस्ट वे, बाइक डायरेक्ट स्टार्ट हो जाती है। पहले मैंने ट्राई करा था घर पे एक बार, बट लेट्स ट्राई अभी होती है या नहीं होती। बैटरी तो है इसमें, लेकिन सेल्फ उठाने में दिक्कत कर रही है। तो भाई अपने टूल्स वगैरह साथ लेके जाओ, अगर कभी भी ऐसी प्रॉब्लम आती है फ्यूचर में कोई भी गाड़ी या बाइक वगैरह में, तो भाई हमेशा टूल्स आपके साथ होने चाहिए सारे। ये बैटरी है, बाइक की चाबी करो ऑन, चाबी निकाल नीचे से, बाइक की चाबी निकालो, बैटरी, बाइक ऑन करो। और ये दो टर्मिनल हैं बैटरी के, होप सो वर्क कर जाना चाहिए। ये तो रिले का है। ठीक है, रुक जाओ। हटा लो हटा लो हटा लो हटा लो। तो भाई साहब देख रहे हो, एक बार में स्टार्ट हुई है बाइक, एक बार में बाइक स्टार्ट कराई है भाई ने। तो भाई फाइनली बाइक स्टार्ट हो गई है अपनी। तो इस जुगाड़ से आप लोग भी बाइक स्टार्ट कर सकते हो कभी भी कोई हो। अब मुझे नहीं पता ये क्या चीज़ है, कैसे है, बस मैंने एक जगह यूट्यूब पे देखा और ये जुगाड़ ट्राई करा है पहले, तो वर्क कर गया है। तो होपफुली वर्क कर जाना चाहिए। भाई सुबह के 8:30 बजे हैं और भाई मौसम इतना बढ़िया हो रखा है चटकुल में, आप खुद देखो चारों तरफ इस टाइम धूप बड़ी अच्छी निकली हुई है। तो होपफुली यार ऐसी धूप निकली रहे तो ठंडक में मज़ा आ जाएगा, वरना कल रात तो बुरा हाल हो गया था टेम्परेचर की वजह से। तो भाई वो बाइक तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन बाइक में भी एक दिक्कत और है। बाइक में पेट्रोल खत्म है बिल्कुल, देख लो लास्ट डंडा बचा हुआ है काफ़ी देर से। और यहाँ पे सांगला से पहले कोई पेट्रोल पंप नहीं है, लास्ट पेट्रोल पंप सांगला पे है। और सांगला ऐसे करीब 30-40 किलोमीटर दूर है। उस बाइक से पेट्रोल निकाल के इस बाइक में डालना पड़ेगा, ये भी जुगाड़ करना है अभी। तो भाई लोगों, पेट्रोल का इंतज़ाम तो अभी हो नहीं पाया है, तो हमने सोचा कि टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, एटलीस्ट चलते हैं। क्योंकि पेट्रोल तो है बाइक में दूसरी, लेकिन निकालने के लिए पाइप का जुगाड़ नहीं हो पा रहा है यहाँ पे कहीं भी। एक दिखा तो है यहाँ पाइप, एक पाइप का टुकड़ा दिख रहा है छोटा सा। अगर इससे काम बन जाए तो, क्योंकि मोटर बड़ा है, पतला वाला पाइप चाहिए। पता यहाँ पे होगा नहीं होगा, पता नहीं। तो भाइयों सुबह का जो मौसम है ना यार, वो चटकुल में इस टाइम बहुत ही सुंदर हो रखा है। मतलब मेस्मराइजिंग व्यू आ रखा है भाई, बहुत बढ़िया। सामने पूरी चांदी जैसा पहाड़ है, दोनों साइड ग्रीन लश वाले माउंटेन्स हो रखे हैं बिल्कुल। और अभी हम जा रहे हैं इंडो चाइना बॉर्डर पे, जो कि यहाँ से करीब 1-1.5 किलोमीटर दूर है। और ITBP पोस्ट जो यहाँ पर है, ITBP पोस्ट जो कि आखिरी पोस्ट है यहाँ पे, भारत के आखिरी ढाबा पे। और उसके बाद यहाँ पे साथ में भारत का इंडिया लास्ट ढाबा भी है एक, वहाँ पर भी जाएंगे।
तो ये दोनों तीनों चीज़ों को कवर करेंगे अभी हम। कल हम पोस्ट से ही वापस आ गए थे, उन्होंने बोला कल सुबह आना क्योंकि पोस्ट बंद हो चुकी थी और उससे आगे जाना बंद हो चुका था, तो कल हम वापस आ गए थे वहीं से। तो आज हम उससे आगे तक जाएंगे, पोस्ट खुल चुकी होगी तो उससे आगे 2 पोस्ट है, वहाँ तक जा सकते हैं। तो भाई सही में मज़े आ रहे हैं भाई, लिटरली यार। मतलब ये व्यूज़ ना जनरली मिलते नहीं है, इतने अच्छे अच्छे व्यूज़। मतलब कहते हैं सुकून तो भाई पहाड़ों पे ही है। भाई साहब धीरज पीछे से बाइक से वीडियो बना रहा है मेरी, और मैं बाइक चला रहा हूँ क्योंकि मेरे को बहुत मन था कि मेरी वीडियो कोई बनाए दूसरी बाइक पे बैठ के। बट धीरज को डर लगता था भाई उसकी बाइक पे बैठने पे ना पूरा। दोस्तों अरे भाई तुम यहाँ भी आ गए लौंडो, क्या बात है लड़के, पीछे पीछे घूम रहे तुम्हारे हैं। आप अभी जा रहे हो? हाँ यहाँ नहीं, हम कल क्या आए हुए हम यहाँ तो। हम भी कल रात को आए, जब जा रहे हैं। कल रात को आए थे तुम? हाँ यहाँ पे रुके थे ना। अबे हम कल यहाँ पे 3 बजे आ गए, 2:30-3 बजे आ गए थे यहाँ पे। पहले आ गए यहाँ पे 2:30-3 से पहले आ गए। शाम को आए थे। हाँ हम तो बहुत पहले आ गए ना। हाँ अब कहाँ जा रहे हो? अब कल पर आ गए। कल्पा जा रहे हो, सही है, मजे करो। चल ओके गाइस बाय, चल बाय। तो भाई ये लोग हमें मिले थे नारकंडा में, जिस होटल में हम रुके थे वहीं ये लोग रुके हुए थे, तो ये भी हमें यहाँ मिल गए। मस्त है। तो भाई ये छोटी सी दुनिया है, कोई बंदा एक जगह मिलता है वो जल्दी दूसरी जगह भी मिल जाता है भाई। तो है रक्षम चितकुल वन्य प्राणी, बेसिकली एक तरह के कह सकते हो कि वन्य जीव वगैरह के लिए पूरा एरिया लोकेटेड है। भाइयों मैं मतलब एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा आप लोगों को अपने वर्ड्स के साथ भाई, कितनी सुंदर जगह है यार ये। क्योंकि हेवन बोलते हैं ना, हेवन में मैंने कल रात यहाँ किसी लेडी से मिला था, काफ़ी अच्छी थी, उन्होंने काफ़ी कुछ बताया यहाँ के बारे में, लोकल थी काफ़ी। उन्होंने बताया कि हम खुद लोग हेवन में रह रहे हैं, तो हम दिल्ली मुंबई पुणे ऐसे शहरों में जाके करेंगे क्या, हमें तो यही मन लगा रहता है। काफ़ी अच्छी हवा है, ना पॉल्यूशन, नो शोर शराबा, भाई कुछ नहीं है कसम से यार। हम लोग तो यहाँ 2-4 दिन आके इतने खुश हो जाते हैं, दिन बन जाता है हमारा, अगले 2-4-6 महीने तक हमारे अंदर खुशी रहती है कि हाँ हम इतनी सुंदर जगह होके आए हैं। बट जो लोग यहाँ रहते हैं भाई लिटरली दे आर लकी, इतनी बढ़िया जगह रहते हैं। तो भाई लोगों एंट्री हो गई है हमारी। ओ भाई ये क्या है, पानी का छोटा सा तालाब। तो भाई अब देखेंगे हम भारत का आखिरी ढाबा और साथ में इंडो चाइना बॉर्डर, जहाँ तक बाइक जा सकती है वहाँ तक हम जाएंगे। उसके बाद ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस बंद कर देते हैं, किसी के लिए भी अलाउड नहीं होता। भाई जो जगह हम सोचते हैं ना मूवीज़ में देखते हैं कि भाई जैसे क्रिश मूवी में वो गाँव था जो पूरी शूटिंग होती है, ऋतिक रोशन रहता है, भाई वैसा पूरा व्यू आ रखा है, पूरा लश ग्रीन। क्या माउंटेन्स है, तीनों तरफ अलग अलग माउंटेन्स, सामने ब्राउन है, लेफ्ट में ग्रीन है, और उधर ब्लैक ऊपर वाइट, लेफ्ट में ग्रीन। भाई साहब जो चिटकुल में जो हमारी पोस्ट पड़ती है जिसमें हम एंट्री करा के आते हैं, उस पोस्ट से करीब 3 किलोमीटर आगे है नेक्स्ट पोस्ट, या जहाँ तक हम विजिट कर सकते हैं। तो उन्होंने बोला कि भाई आपकी बाइक में पेट्रोल है इतना, आना कि मैंने बोला यार पेट्रोल नहीं है बाइक में, तो अगर 3 किलोमीटर जा सकती है तभी जाओ। मैंने कहा इतना चली जाएगी एटलीस्ट। मेरे साइड में भाई बसपा रिवर बह रही है, इतनी सुंदर लग रही है, इतना नीट एंड मतलब बिल्कुल क्लिस्टर क्लियर वाटर दिख रहा है मेरे को। भाई साहब हॉर्स भी है यहाँ पे, हॉर्स नहीं आई थिंक गधे या खच्चर बोलेंगे इसे हम। जो मजनू भाई की जो हॉर्स वाली पेंटिंग है उसके ऊपर जो डंकी होता है बेसिकली, वो डंकीज है। इफ यू कैन सी एक छोटा सा ब्रिज, वहाँ पे लोग हमें दिख रहे हैं, फोटो खिंचा रहे हैं भाई, ऊपर की तरफ रनिंग कर रहे हैं, बढ़िया सी रील बनवा रहे हैं, मतलब दिख रहा है वहाँ पे। और इंडियन फ्लैग भी लगा हुआ है इस टाइम भाई, इतनी ज़्यादा हाइट में हम लोग लिटरली देख रहे हो भाई, ऊपर लोग और दिख रहे हैं यहाँ पे, मस्त मज़े कर रहे हैं। तो भाई चाइना यहाँ से करीब 60 किलोमीटर से, जो बोलते हैं पास में है, पास में ऐसा कुछ नहीं है, इतना पास में भी नहीं है कि 5-7 किलोमीटर दूर, वरना कोई भी घुस आएगा। तो यहाँ से इस पहाड़ी की बैक साइड में जाके करीब 60 किलोमीटर दूर है यहाँ से चाइना, और ये लास्ट विलेज है इंडिया का। मतलब खुद देखो आप लोग यार, खुद बताओ कि यार इन वर्ड्स को ना वर्ड्स जस्टिफाई नहीं कर सकते, इतनी खूबसूरत जगह है लिटरली। बाकी नीचे बसपा रिवर बह रही है, पानी देख रहे हो कितना साफ पानी है, ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं ऊपर से। अगर ऊपर की तरफ दिखाऊँ सामने पूरे ग्लेशियर है मेल्ट हो रहे हैं, जो इनका वाटर आ रहा है यहाँ तक, पूरे बर्फ़ से ढके पहाड़ भाई। तो आ गए हैं भाई हम इंडिया के आखिरी गांव चिटकुल, और यहाँ से करीब 60 किलोमीटर दूर है इंडो चाइना बॉर्डर।
तो भाई सच में काफ़ी खूबसूरत जगह है। चारों तरफ लश ग्रीन हो रखा है भाई पूरा एरिया, अगर मैं दिखाऊँ ना चारों तरफ इतनी ग्रीनरी है भाई, मज़ेदार। तो भाई जो लोग भी अपना प्लान कर रहे हैं ट्रिप हिमाचल का, तो मस्ट विजिट चिटकुल, काफ़ी सुंदर जगह है, आपको मज़ा आएगा यहाँ लिटरली। भाई इतना क्रेजी बंदा देखा होगा कोई तुमने, अपनी भाई इम्पल्स लेके आया पहाड़ के ऊपर चढ़ा के, और सामने से बाइकर्स को पहले रोक दिया गया है आर्मी वालों की वजह से, और साला पीछे से वहाँ से पूरी बाइक वापस लेके और वहाँ से चढ़ा के लेकर आया है यहाँ तक पहाड़ पे, और यहीं रोक दिया। उस साइड पुलिस वालों ने देख लिया ना, आर्मी वालों ने, भाई सीधा गोली लगेगी इसको। तो भाई चिटकुल घूम लिया है, काफ़ी सुंदर जगह थी ये, बेसिकली इसको बोलते हैं इंडो चाइना बॉर्डर, और काफ़ी मज़ेदार रहा भाई। फ़ोटोज़ तो वीडियोस तो इतने बढ़िया है यार, नेक्स्ट लेवल है यार, और मौसम भी बहुत बढ़िया साथ दे रहा है आज तो। इस जगह पे धूप निकली हुई थी अच्छी खासी, काफ़ी बड़ी वैली है यार, देखा जाए ना चारों तरफ काफ़ी स्पेस है। और अभी सबसे बड़ी दिक्कत पेट्रोल की हो रही है यार, पेट्रोल का पाइप नहीं मिल रहा, देखते हैं कहीं पेट्रोल का पाइप का जुगाड़ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पेट्रोल सांगला तक तो नहीं पहुँच पाएगी फॉर श्योर बाइक। तो भाई लोगों जिस चीज़ का डर था वही हुआ, बाइक हो गया बंद। छोड़ रुक जा, हल्की हल्की चल रही है, स्लोप पे लेके आ रहे हैं भाई, चल जाए बस भगवान की कृपा से। भाई फाइनली पेट्रोल मिल गया है, कई जगह पूछने के बाद इन भाई का पेट्रोल पड़ा है, तो एटलीस्ट सांगला तक तो चले जाएगी इतने में। हम पता कितने लोगों से पूछ के आए, मेरी पाइप ही दे दे कोई, पेट्रोल ना मिले तो, बट हो ही नहीं रहा जुगाड़। चलो भाई फाइनली सांगला तक तो चले जाएंगे एटलीस्ट आराम से। तो भाई लोगों बाइक में सारा सामान लोड कर दिया है, ब्रेकफास्ट हमने ऑर्डर कर रखा है, जैसे ही ब्रेकफास्ट बनता है ब्रेकफास्ट करते हैं और फिर निकलते हैं यहाँ से यूलाकांडा के लिए। बाइक्स रेडी बिल्कुल, एक बाइक ये रेडी, दूसरी बाइक मेरी बाइक वो रेडी, और ये रहा सामने कैफ़े, यहाँ ब्रेकफास्ट बन रहा है, और जैसे ही कंप्लीट हो जाता है ब्रेकफास्ट खाते हैं और फिर निकलते हैं यहाँ से, और चिट्टू को करते हैं बाय बाय। ओ भाई साहब रोड के बीचों बीच रील बन रही है मैडम की। ओ सरक उधर। मैडम भाई साहब रोड के बीचों बीच रील बना रही थी। सो भाई लोगों फाइनली चिटकुल इंडिया लास्ट विलेज को करते हैं बाय बाय, और बढ़ते हैं अपनी अगली मंजिल की तरफ। तो भाई ये रहा आई लव चिटकुल का विलेज, आई लव वाइब्रेंट विलेज चिटकुल का बोर्ड। तो एक फ़ोटो खिंचवाते हैं बढ़िया सी। तो बाय बाय इंडिया के आखिरी गांव चिटकुल को विदा करते हैं भाई हम, और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आएगा रक्षम, उसके बाद सांगला। तो भाई हमें आगे सांगला पे पेट्रोल फ्यूल बिल्कुल फुल कराना है, फ्यूलिंग, और फिर यहाँ से जाएंगे यूलाकांडा। भाई बहुत ज़्यादा लेट हो चुके हैं, हमें एटलीस्ट 4 घंटे लगने वाले हैं। यूलाकांडा पता नहीं शुरू कर पाएंगे आज ट्रैक या नहीं कर पाएंगे, कर भी पाएंगे तो बहुत ही बीच में ही रुकना पड़ेगा हमें, बट कृष्ण जी की कृपा रही तो ट्रैक भी हम जरूर करेंगे। बस जाम ना मिले यार कहीं पे हमें, ऐसा कि भाई फंस जाए जाम में गंदे वाले, ऐसा जाम नहीं मिलना चाहिए कहीं पर भी। बस भाई ये कौन आया, सारी डिफेंडर खड़ी थी, सारी की सारी डिफेंडर खड़ी है भाई, सारी की सारी 7-8 डिफेंडर भाई, सारे लोग एक साथ सारे डिफेंडर का ग्रुप बना के लेके आए हैं भाई गाड़ियाँ। देख रहे 7 से 8 डिफेंडर थी भाई। भाई ये है बटसेरी गांव, चिटकुल से करीब 8-10 किलोमीटर पहले। और भाई कितना सुंदर गांव, आप खुद देखो यार, मतलब चिटकुल तो सुंदर है, उसके आसपास जितनी भी जगह हैं वो भी काफ़ी सुंदर है भाई। पूरा गाँव इतना सुंदर लग रहा है, चारों तरफ ग्रीनरी है, बीच बीच में थोड़े थोड़े घर बना रखे हैं काफ़ी डिस्टेंस पे, मतलब मुझे लगता है मुश्किल से यहाँ 400-500 लोग रहते होंगे मुश्किल से भाई, इतनी प्यारी जगह पे है, मतलब कहते हैं हेवन में रह रहे हैं ये लोग एक्चुअली में। कि तो फाइनली पेट्रोल पंप आ गया है भैया, कब से तुम्हारा इंतजार कर रहे थे हम। अपनी एक ब्रांच में खुलवा दो तो बड़ी कृपा होगी। हम पता है पेट्रोल किसी गाड़ी वाले से उधार मांगा है हमने 2 लीटर। यहाँ से जाते टाइम ध्यान नहीं दिया, तब आधी टंकी थी, 3 डंडे थे सारे खत्म। आओ भरो जी, कर दो पेट्रोल फुल। यहाँ लिखा रखना चाहिए तुम लोगों को कि ये आखिरी पेट्रोल पंप है। जो लद्दाख जाते हैं ना वहाँ लिखा होता है कि भैया ये पेट्रोल पंप आखिरी है, इसके बाद तो इतने किलोमीटर आज मिलेगा, और किसी को पता ना हो चिटकुल में पेट्रोल पंप नहीं है। भाई सांगला में हो गया पेट्रोल फुल बिल्कुल अपना, और अब सांगला से करीब पूरा 1 घंटे का रास्ता है यूला खास का, जहाँ से ट्रैक शुरू होता है। यूला खास विलेज है, और वहाँ से ऊपर ट्रैक करके जाएंगे तो आएगा यूलाकांडा,
कृष्णा जी का टेम्पल। तो ऑलरेडी ऑलमोस्ट 1 बज गया है, तो 1 घंटे में हम वहाँ पहुँचेंगे, मतलब 2 बजे तक हम वहाँ पहुँचेंगे। 1 आध घंटा हमें लगेगा, तो 3 बजे हम ट्रैक शुरू करेंगे, तो मुश्किल से लगता है 8 बजे तक पहुँच पाएंगे, और फिर 8 बजे ऊपर रखना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट डे कल मॉर्निंग में हम ट्रैक पूरा कंप्लीट करके वापस आएंगे, कि हम ऑलरेडी अपने स्केड्यूल से पीछे चल रहे हैं। अच्छा, अभी ये बढ़िया बात है, रोड की अभी दिक्कत नहीं आएगी। सांगला तक तो रोड बढ़िया है, सांगला के ऊपर जब जाते हैं चटकुल की तरफ तो रोड बेकार है, लेकिन अब सारे रोड बिल्कुल मक्खन आएंगे। और कल तो वैसे भी इतना ट्रैफिक लगा हुआ था रोड नया बनाने के चक्कर में, तो अब एटलीस्ट नए रोड का फ़ायदा तो उठाएँ। भाई लोगों, फाइनली हम आ चुके हैं रास्ते पे, बिल्कुल जो यूलाकांडा के लिए जाता है। भाई अच्छे खासे हम सांगला से उतर के आए थे, 45 मिनट्स का रास्ता बचा है यूलाकांडा का, और इतनी गंदी वाली बाइक ठुकी है ना, अभी आपको दिखाता हूँ मैं। मतलब गलती हमारी नहीं थी, हमारे राइट से एक पिकअप वाला जा रहा था, इतनी स्पीड में निकाल के गया, उसके आगे थार उसको पिकअप करते हुए बिल्कुल ओवरटेक करते हुए लेके गया। हम लेफ्ट में अपनी लाइन में चल रहे हैं, भाई वो हमारे आगे पूरा लेके आया। हमने इतनी तेज ब्रेक मारे हैं, अब 60-70 की स्पीड में एकदम से ब्रेक ही मारोगे। और ये रोड दिखाता हूँ भाई, ये पूरा मिट्टी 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 है। हमने वहाँ जो लाल गाड़ी है वहाँ से ब्रेक मारना शुरू करा कि बाइक नहीं रुक रही, और यहाँ पे जो डिवाइडर है, मतलब लेफ्ट साइड जो पहाड़ का, इस साइड जाके ठुकी है पूरी बाइक। इस भाई के, मेरे तो भाई मैंने नी पैड एल्बो पैड पूरे पहन रखे हैं। मैं आपको इम्पैक्ट दिखाता हूँ कितनी तेज सी है। ये पूरा मेरा फट गया अंदर, मैंने ना इसके ये पहन रखा है नी पैड। शूज देखो भाई कितनी तेज, पूरे अंदर तक, देख रहे हो भाई, पूरे अंदर तक इम्पैक्ट गया है शूज के। उसके बाद इसके पैर में लगी है, इसका घुटना नहीं मुड़ रहा, और बाइक अभी भी स्टैंड स्टैंड कुछ नहीं लग रहा। इस पूरी साइड रिगड़ चुकी है, ये पूरा मुड़ गया, उधर बैग। भाई भगवान की कृपा से बच गए हैं, चोट नहीं लगी है। पूरी रोकने की कोशिश करी, लेकिन ये ना नी गार्ड एल्बो गार्ड वगैरह ये सब जैकेट, राइडिंग जैकेट पहन के रखते हैं, तो भाई भगवान की कृपा से बच जाते हैं। तो थैंक गॉड बच गए। चलें भाई आगे, चलो जर्नी पूरी करते हैं अपने। वो बंदा आया भी रुक के, बोल रहा भाई ये वो, मैंने कि भाई कुछ भी कह, अब तूने भगाई थी, थार वाले ने भी रोक ली गाड़ी, उसने भी उसको बोला कि भाई तूने बहुत गलत रोकी है गाड़ी। उसने एकदम से काटी ना, लेफ्ट में मिरर ही नहीं देखा, वो हमारे एकदम से आगे लेकर आया। हम ब्रेक मारेंगे, क्या ही करेंगे, ठीक है थैंक गॉड बच गए। अब देखते हैं आगे चलते हैं। तो भाई लोग वो यूला खास जो जगह है जहाँ तक बाइक गाड़ी आ सकती है, वहाँ पहुँच गए हम लोग। अब यहाँ से ट्रैक करके जाएंगे ऊपर के लिए। पहले अपनी बाइक पार्क करते हैं किसी सेफ जगह, प्लस बैग्स वगैरह जो है बाइक पे वो कहीं रखते हैं लॉकर रूम वगैरह में, किसी शॉप वगैरह लोग देते हैं, सो डैट की वो सेफ रहे हमारे। और फिर जो सामान हमें ऊपर लेके जाना है यूला ट्रैक तक, वो लेके जाएंगे। तो भाई नीचे है यूला खास विलेज, ये पूरा यूला खास विलेज है, और वहीं तक गाड़ियाँ आती हैं। बेसिकली बाइक वगैरह लेके आ जाते हैं लोग बार यहाँ तक, अपने ऊपर तक। नीचे से करीब 500 मीटर है, तो रोड काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। तो मेजरली जो एक्सपर्ट ड्राइवर्स होते हैं या यहाँ के लोकल 4x4 वाले बंदे या लोकल के बंदे होते हैं, वही गाड़ी लेके आते हैं अपनी ऊपर तक। बाकी मैं अपनी बाइक लेके यहाँ खड़ी कर दी है मैंने अपनी बाइक, और ये पूरा ट्रैक शुरू है। यहाँ से ऐसे जाएंगे, वहाँ लोग बार जा रहे हैं ऊपर की तरफ, तो यहाँ से हम ट्रैक शुरू करने वाले हैं भाई अपना। कृष्णा जी की ब्लेसिंग के साथ हम अपना ट्रैक कंप्लीट करेंगे। तो आज हम बेस कैंप पे रुकने वाले हैं रात को, और फिर कल अर्ली मॉर्निंग उठ के अपना ट्रैक कंप्लीट करेंगे। तो वैसे ही ऑलरेडी 3:30 हो चुके हैं, 3:30 हो चुके हैं भाई। तो अगले 2.5-3 घंटे हम ट्रैक कर सकते हैं, उसके बाद तो बेस कैंप पे रुकना पड़ेगा अंधेरा होते ही। तो भाई ये ट्रैक है, यहाँ से शुरू है यूलाकांडा का, कृष्ण जी के मंदिर का, और ये ऐसे होते हुए ऊपर तक जाएगा। तो काफ़ी टफ है ये ट्रैक, जो मैंने सुना है मोस्टली लोगों से। तो ऊपर बेस कैंप टाइप में बना रखा है, तो लोग वहाँ रुकते हैं रात को और फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट जर्नी मॉर्निंग। तो लेट्स सी, 3:30 हो चुके हैं, कब तक हम पहुँचते हैं बेस कैंप तक एटलीस्ट। तो भाई यूलाकांडा ट्रैक ना कोई ना तो इजी है ना मॉडरेट, एक्चुअली में टफ ट्रैक है। कुछ इस तरह की सीढ़ियाँ हैं स्टार्टिंग पॉइंट में ही, और फिर उसके बाद धीरे धीरे कई जगह पे सीढ़ी छोटी है, कई जगह बड़ी है। और भाई जितने लोगों से पूछ रहे हैं ना, सबकी बैंड बजी पड़ी है। कोई बॉडी बिल्डर आता है ना, उसकी बैंड बज रही है भाई यहाँ पे। भाई हर 10 मिनट में मौसम बदल रहा है यूलाकांडा ट्रैक पे। तो कभी बारिश, कभी एक साथ तेज धूप, फिर एक साथ ठंड आ जाती है एकदम से। तो ऐसा सीन हो रहा है भाई, इस तरह के पत्थर आ रहे हैं भाई। हाँ हाँ पे कुछ कहना है तेरे को? कुछ नहीं कहना, मेंटली प्रिपेयर होके आना जो भी आए। फिजिकली तो हो नहीं पा रहे कोई भी, रील देख के तो नहीं बताना। जो भी देख रील देख के इंस्टाग्राम पे सिर्फ कृष्ण जी के टेम्पल की रील देख के आ रहे हैं। वो ये सच भी जान लो कि ट्रैक इजी नहीं है, बैंड बज जाती है ट्रैक करने में। तो सिर्फ व्यूज़ के लिए बताओ, मेहनत करने के लिए भी आओ भाई, बैंड बजने वाली यहाँ पे। भाई पूरा ट्रैक ऐसे गांव के बीच में से होकर निकलेंगे हम। तो यहाँ आसपास छोटे छोटे गांव हैं ट्रैक के बीच में,
बेसिकली इन गाँव के बीच में से ट्रैक निकल रहा है पूरा। इस तरह के घर बने हुए हैं छोटे छोटे से, और यहाँ लोग लिटरली रहते हैं। तो यहाँ बीच में होम स्टे वगैरह भी मिल जाएंगे आपको रहने के लिए। कैंप्स ऊपर हैं, मतलब कहीं पे 6 इंची की सीढ़ी, कहीं पे 8, कहीं 12, कहीं 16। भाई रास्ते में आपको बहुत सारे ऐसे एप्पल गार्डन्स मिलेंगे। यहाँ पे देख रहे हो कितने सारे एप्पल लगे हुए हैं। अभी गर्मियाँ हैं, अभी से छोटे छोटे हैं भाई। सर्दियों में आई थिंक अक्टूबर नवंबर तक ये काफ़ी अच्छे खासे बड़े हो जाएंगे खाने लायक। तो ये सारे यहाँ की प्रॉपर्टी है लोकल लोगों की, और वो अपनी यहीं से खेती बाड़ी करते हैं इसी चीज़ों की। बहुत सारे पेड़ हैं ऐसे। भाई इंस्टाग्राम पे रील देखते हैं ना, वो चल रहे होते हैं पहाड़ से गाड़ी से, और साइड में खाई होती है, तो कहते हैं मालिक इतना पास भी क्यों चल रहे हो, थोड़ा दूर चलो, ऐसे तो हम बच जाएंगे। तो भाई ये वाला हाल वो हो रहा है। देखना मेरे बगल में क्या है, लिटरली ये यहाँ से व्यू देख लो भाई। ये है असली ट्रैक। तो कृष्ण जी के टेम्पल जाना है यूला ट्रैक करके। इट्स नॉट इजी भाई, कोई रास्ता नहीं, कुछ नहीं, सीधा पहाड़ चढ़ रहे हैं एक्चुअली में हम। तो भाई अभी हम रुके हैं रेस्ट करने के लिए और कुछ खाने के लिए। तो हम अपने साथ लाए थे बॉर्नविल चॉकलेट 70% कोकोआ वाली भाई। इंस्टेंट एनर्जी कुछ तो मिले भाई। सारा कूड़ा अपने साथ रख ले, यहाँ मत फेंक कुछ भी। और ये दे दे भाई फिलहाल, भूख लग रही है काफ़ी तेज। 4 बज चुके हैं यार। मैं सुबह जो लंच करा था, मैं ब्रंच कह लो, ब्रेकफास्ट कह लो, लंच कह लो, रोटी वगैरह जो खाई थी चिटकुल में, वही खा गया हुआ है। उसके बाद कुछ नहीं खाया। बाकी भाई मेरे सामने बहुत ही सुंदर वाटरफॉल है, वो दिखाता हूँ आपको। भाई इतना ऊंचा वाटरफॉल है, मतलब कई सैकड़ों फीट तक जा रहा है ये। ऊपर तक दिखाऊँ, वहाँ से शुरू हो रहा है और नीचे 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 काफ़ी गहरा है भाई। भाई कम से कम बोल रहा हूँ 1000 फीट गहरा, 1000 फीट हाइट है इसकी वाटरफॉल की भाई। इतना बड़ा वाटरफॉल है ये। पहली बार लाइफ में इतना ऊंचा वाटरफॉल देखा भाई। भाई मेरी नज़र इस वाटरफॉल में पड़ी थी, मैं तो भूल ही गया। इसके साइड में जस्ट एक वाटरफॉल है, लेट मी शो इट टू यू। भाई ये भी देखो कितना ऊंचा वाटरफॉल है। मतलब एक ही जगह पे 2 वाटरफॉल है, एक वो रहा, एक ये रहा। नो डाउट जगह काफ़ी सुंदर है, जो रास्ते हैं वो भी काफ़ी सुंदर है, बट रास्ते काफ़ी टफ हैं। मतलब ट्रैक के नाम पे सीधा पहाड़ चढ़ रहे हैं हम, लिटरली 2-2 फीट की ऊंची चट्टाने चढ़ चढ़ के ऊपर जा रहे हैं भाई। तो लोगों की बैंड तो बज रही है नो डाउट। सामने ना मेरे को कैंप्स दिखने लगे हैं। फर्स्ट देख लो यहाँ कैंप्स हैं, हमें दिख तो रहे हैं पास में, जूम करके दिखा रहा हूँ आपको, लेकिन एक्चुअली में बहुत दूर है भाई वो। मतलब कम से कम 1 घंटा लगेगा मेरे को वहाँ तक पहुँचने में। तो भाई नज़ारे तो पूरे सुंदर सुंदर आ रहे हैं यहाँ पे, बट वही है मेहनत करनी पड़ेगी भाई शरीर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा, और मेंटली भी प्रिपेयर होना पड़ेगा फिजिकल के साथ। आज हम हाफ ट्रैक कर पाएंगे, बेस कैंप तक जाएंगे, उसके बाद 3 किलोमीटर रहेगा करीब ट्रैक, और 3 किलोमीटर कल सुबह अर्ली मॉर्निंग 4-5 बजे शुरू करेंगे। तो जाके कल हम वापस आएंगे और वापस दिल्ली के लिए निकलेंगे भाई। आज तो रेस्ट करने वाला है, दिन बचा हुआ है। 6-7 बजे तक पहुंच जाएंगे, और फिर हमने ऑलरेडी टेंट बुक कर दिया है नीचे से ही। मैं आपको डिटेल्स शेयर कर दूंगा नीचे कमेंट बॉक्स में, सारी की सारी डिस्क्रिप्शन में। टेंट वगैरह कैसे बुक करना है क्या है, सारी इन्फॉर्मेशन दे दूँगा आपको मैं। यूला कंडे के बारे में आपने काफ़ी सारी रील्स देखी होंगी भाई, लेकिन ये फुल डिटेल्ड रिव्यू के साथ आपको मैं, ट्रैक रिव्यू के साथ पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा भाई। करीब 1.25 घंटे 1.5 घंटे चलने के बाद हम पहुँचे हैं एक जगह पे यूला कंडे ट्रैक पे, जहाँ पे पहला टेंट वगैरह मिल रहे हैं। तो ये बिल्कुल स्टार्टिंग में सबसे पहले यही टेंट आए हैं, इससे पहले कोई टेंट नहीं है। तो हमने कहा चलो 10-5 मिनट यहीं बैठ जाते हैं। और ट्रैक तो काफ़ी ऊपर है, वहाँ तक है भाई। ऊपर के नज़ारे दिखाता हूँ अभी मैं आपको, देख लो वहाँ पे, और ऊपर मैं नज़ारे दिखाऊँ आपको भाई। सब बर्फ़, क्लाउड्स बिल्कुल पास आ रखे हैं। और यहाँ से अगर नीचे के नज़ारे दिखाऊँ भाई, नेक्स्ट लेवल है भाई। और मौसम तो यहाँ हर 5 से 10 मिनट में बदल रहा है। हर 10 मिनट में कभी ठंड, कभी बारिश, कभी धूप, एकदम से गर्मी। अंदर से चलते चलते पसीने आ रखे हैं भाई। और सारे रोटे से गद्दे बिछे हुए हैं नीचे, मैट्रेस है एक, और रजाई दे रखी है। और आई थिंक 2 लोगों के लिए हिसाब से टेंट है एक। टेंट्स की कीमत यहाँ पे क्या है, ये स्टार्टिंग पॉइंट्स में जो टेंट्स हैं स्टार्टिंग में यहाँ पे 800 रुपये पर पर्सन के हिसाब से टेंट है। लेकिन यही ऊपर जाओगे आप मिड लेवल पे, वो हाइट पे जाके है, तो वहाँ पे 1200 रुपये पर पर्सन ट्रैक, 1200 पर पर्सन टेंट है, जिसमें आपको डिनर मिलता है, ब्रेकफास्ट मिलता है। ये 2 चीज़ें मिलती हैं भाई। तो चलते हैं भाई, कंटिन्यू करते हैं अपनी जर्नी आगे के लिए।
भाई चलते चलते करीब 2 घंटे हो गए हमें, और हमने किसी से पूछा भी रास्ते में कि कितनी देर और लगेगी सिर्फ बेस कैंप तक जाने के लिए, तो उन्होंने बोला 2 घंटे 2.5 घंटे और लगेंगे कम से कम अभी। ये और कह रहा था कि अभी तो स्टार्टिंग है। हाँ ये और बोला अभी तो स्टार्टिंग है। मैं कह रहा पागल है हम लोग, 2 घंटे से चल रहे हैं, अभी स्टार्टिंग ही है। भाई बुरा हाल है बैंड बज चुकी है। अगर बैठ रहे हैं तो पैरों में दर्द हो रहा है, चल रहे हैं तो थाइस में दर्द हो रहा है, समझ नहीं आ रहा क्या करें। अभी ये यहाँ पे ऐसा एक कैफे सा बना हुआ है, यहाँ बैठे हुए हैं, रेस्ट कर रहे हैं। भाई हमने किसी से पूछा, उन्होंने बताया कि आज सुबह ओले गिरे हैं ऊपर भाई, कम से कम 1.5-2 घंटे, और करीब 1-1 फीट की बर्फ जम गई थी। तो इसकी जगह में कीचड़ वगैरह काफ़ी हो रखी है, तो स्लिपरी हो रखा है पूरा की पूरा फर्श वगैरह जो ज़मीन है ना, तो चलने में और ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है भाई। मतलब लोअर जो आ रहे जा रहे हैं ना, मतलब वहाँ ऊपर की तरफ आ रहे हैं वापस भाई, ऑलमोस्ट सबके शूज़ और लोअर्स नीचे की तरफ से पूरे मड वाले हो रखे हैं, गंदे वाले। तो बुरा हाल है। बाकी ये ऊपर जाके मालूम पड़ेगा क्या है असली बात। भाई करीब 5:30 हो गए हैं, और अभी ये भी 1.5 घंटा बच रहा है ट्रैक पे बेस कैंप तक का। और अभी मैंने कुछ लोगों से पूछा, उन्होंने बोला ऊपर टेम्पल पे इतनी तेज 1.5-2 घंटे ओले गिरे हैं बड़े बड़े, हालत बुरी हो गई थी उन लोगों की लिटरली। उन्होंने मुझे वीडियोस दिखाई अपनी वहाँ की, भाई गंदा वाला ओले की बारिश हुई है वहाँ पे। और जैसे जैसे ऊपर चढ़ रहे हैं ठंड का लेवल बढ़ता जा रहा है ऊपर, तो बेस कैंप तक पहुँचने में हालत बुरी हो गई है लिटरली। मतलब मेरे पीछे काफ़ी सारे लोग हैं जो काफ़ी घंटों पहले चले हैं, मतलब मेरे को भी 3 घंटे हुए हैं, उनको 5-6 घंटे हो गए हैं। अगर आप कंटिन्यू से चलते रहते हो ना, तो 7 से 8 घंटे में ट्रैक कर लेते हो, ऊपर चढ़ जाते हो पूरा टेम्पल तक। और 4 घंटे मतलब 12 घंटे का ट्रैक तो है ही ऑलमोस्ट। मतलब कोई बहुत ज़्यादा फास्ट करने वाला होगा तो 10 घंटे तो लेगा, अदरवाइज नॉर्मल बंदा 12 घंटे लेता है। तो हम लोग 3-3:15 बजे शुरू करा था, तो रात के 3 बजे तो पॉसिबल नहीं है। हम बेस कैंप पे रुकेंगे, ऊपर रेस्ट करेंगे पूरा, और कल सुबह ऊपर बेस कैंप से 2-2.5 घंटे का ट्रैक करके और फिर नीचे उतरेंगे भाई। बट व्यू चारों तरफ ना नेक्स्ट लेवल है यार। देखो मेरे दोस्त की, वो बेचारा मर चुका है भाई, जिंदा है अभी, जिंदा है। तू जिंदा है? ये कोई जिंदगी है? वक्त बे वक्त यहाँ वहाँ भटकना, मरा हुआ ही समझो। फिलोसफी फिलोसफी खोपड़ी खोल दूंगा साल। मरे हुए को क्या मारोगे उदय भाई, मैं जाता हूँ। चल ऊपर लेके चलता हूँ तेरे को, मरने वाली हालत तक बस थोड़ा सा ऊपर और है। वो 1 घंटा कभी खत्म नहीं होगा। जैसे ये पूछो कितना है, 1 घंटा 1.5 घंटा, 1 घंटा 1.5 घंटा, बस 2 किलोमीटर वो खत्म ही नहीं होते भाई। कितने लोगों से पूछ लो, किसी भी ट्रैक पे जाओ भाई यही हालत होती है हर ट्रैक पे। हाँ ट्रैक पे कभी सच्चे लोग आते ही नहीं। ट्रैक पे कोई सच्चा लोग नहीं आता है, बता दे एग्जैक्ट कितनी देर लगने वाली है भाई, लिटरली ये हाल है। हाँ बढ़िया आ रहा है ये देखो, मैं देख रहा हूँ पूरी अच्छी खासी आइस दिख रही है वहाँ पे यार पहाड़ों पे। पूरा अंदर से ना पूरा पसीने की वजह से पूरे गीले हो रखे हैं, और अब बैठे हैं ना रेस्ट कर रहे हैं, तो भाई ठंड लग रही है एकदम से। और भाई नमकीन वगैरह और कोल्ड ड्रिंक वगैरह लेकर आए थे ऊपर, तो सोचा वही पी ले खा लें, थोड़ा एनर्जी तो मिलेगी क्योंकि सुबह की खाना खाया हुआ है। और ऊपर जाके रात को डिनर मिलेगा जो मिलेगा, तो भाई खाना पीना, चॉकलेट बार, एनर्जी बार, ऐसी चीज़ें लेके चलो अपने साथ, एटलीस्ट बॉडी डिहाइड्रेटेड नहीं होगी और शरीर में एनर्जी बनी रहेगी। वरना भाई बिना खाए पिए चलोगे ना बुरी हालत होने वाली है। तो खाते हैं भाई। भाई किसी भी जगह ट्रैकिंग करके आने के लिए आ रहे हो ना, अपने साथ एक कैरी बैग कैरी करो, जिसमें अपना कूड़ा कचरा खाने पीने का सामान लिख सको, और पहाड़ों को गंदा मत करो। और खाने पीने का सामान जरूर लेके चलो अपने साथ यार, और एनर्जी मेंटेन करते रहो कुछ ना कुछ खा के, अदरवाइज ऊपर चढ़ना भारी पड़ जाएगा। तो भाई लोगों आगे गेट है सामने, और ये रहा हमारा टेंट। बिल्कुल ये बेस कैंप है, बेसिकली लास्ट गेट है। इसके आगे कोई कैंप खाना पीना कुछ नहीं है, और पूरा व्यू बदल जाएगा। अभी आगे को आगे चल के दिखाएंगे। ये कैंप है पूरा जंगल, और इस कैंप का नाम है दी लास्ट गेट कैंप। तो ये नंबर लिखे हुए हैं, अगर आपको कांटेक्ट करना हो तो इनसे कर सकते हो। 1200 रुपये पर पर्सन का रेट ले रहे हैं अभी ये। और ये कैंप्स हैं ऐसे काफ़ी सारे, ऊपर भी हैं उधर भी है, नीचे देख रहे हो कितने सारे कैंप लगा रखे हैं इन्होंने। तो उन्होंने बोला किसी में भी रुक जाओ आप, जो खाली मिले, तो सारे इनके हैं। भाई साहब 2 कंबल है जंगल के बीच में, इतनी ठंड में 2 कंबल में कैसे ठंड रुकेगी ये बता दो। पहन तो 2 और मांगेंगे 2 जो जैकेट कपड़े सारे लाए हो, सारे पहन के सोने पड़ेंगे। ऐसी कैंपिंग कहीं करी है आज तक? भाई साहब सामान रखो, चलो आगे। देखो भाई 2 प्लेट में लगा दो दाल चावल। इस टाइम हम खा रहे हैं दाल चावल, ये दाल मूंग की दाल और चावल। इतने भूखे थे ना भाई, गर्मा गर्म इतना मजा आ रहा है लोग खाने में हमें। और 4000 भाई मजे आ रहे हैं, मतलब लोग ना स्टोरी शेयरिंग कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, सब लोग घूम मिल रहे हैं,
नेटवर्क आ नहीं रहा है, मजे आ रहे हैं ओवरऑल। जस्ट बिकॉज ऑफ यहाँ पे नेटवर्क कनेक्टिविटी नहीं है। नेटवर्क नहीं है इसलिए मजे आ रहे हैं, नेटवर्क होते ना सब फोन में लगे होते हैं, तो ऐसा एक्सपीरियंस भी करना चाहिए आप लोगों को। बाकी भाई बड़ी सो ये रहा हमारी थाली, बॉनफायर और सारे लोग, ये टेंट्स नीचे। तो भाई कुछ इस तरह का टेंट है हमारा ये। तो भाई लोगों अभी हूँ मैं यूलाकांडा बेस कैंप में। रात को नया स्टे कर रहा हूँ, रात को 9 बज रहे हैं और इस टाइम टेम्परेचर ऑलमोस्ट 0 to 2 डिग्री के आसपास है। अच्छी खासी ठंड है बाहर। तो इस टेंट के अंदर रुक रहे हैं हम 2 लोग, मैं हूँ साथ में धीरज है। लाइट वाइट कुछ भी नहीं है लिटरली, मतलब दूसरे फ़ोन से टॉर्च जला के मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। मतलब ऐसा मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस। और इस टाइम मैं जंगल के बिल्कुल बीचों बीच हूँ। मतलब ऊपर उनका ढाबा है जो टेंट वालों का, और उससे कम से कम 30-40 मीटर में नीचे उतर के आया हूँ। वहाँ पे भाई पूरे जंगल को बीचों चारों तरफ बड़े बड़े पहाड़ पेड़ को बीच ये टेंट लगा हुआ है। तो ऐसा मेरा पहला एक्सपीरियंस है, तो ऐसे एक्सपीरियंस भी करनी चाहिए लाइफ में ओवरऑल। बाकी अभी 9 बजे हैं तो सुबह के थके हुए हैं काफ़ी ज़्यादा, सोएंगे और सुबह उठेंगे अर्ली मॉर्निंग 4-5 बजे और फिर अपना ट्रैक शुरू करेंगे बेस कैंप से, जो कि है यूलाकांडा टेम्पल तक, कृष्ण जी के टेम्पल तक। तो कृष्ण जी की कृपा बनी रही तो हम जल्दी ही ट्रैक खत्म कर लेंगे अपना सेफली। बाकी सब लोग बोल रहे हैं कि ऊपर बहुत ज़्यादा स्लिपरी है, कि लोग बाहर गिर रहे हैं एक्चुअली में। अभी मैं यहाँ पे भी जिस जगह अभी हम सो रहे हैं, ऊपर से नीचे उतरे हैं कैंप तक आने के लिए, स्टैंड तक आने के लिए, भाई मैं खुद स्लिप हो गया हूँ। इतना गंदा वाला जो मिट्टी है पूरी वो स्लिपरी हो रखी है। तो होप सो सब कुछ अच्छा हो। मिलते हैं आपको जल्दी ही सुबह नई मॉर्निंग के साथ यूलाकांडा ट्रैक पे। थैंक यू गाइस।